हेलो अस्सलाम वालेकुम। आज हम बना रहे हैं चिकन की यखनी या चिकन स्टॉक, और ये बहुत सारी रेसिपीज़ में यूज़ होता है। इसकी मैं आपको बताती हूँ रेसिपी। इसमें मेन इंग्रेडिएंट है चिकन, और इसमें डलते हैं मसाले और थोड़ी सी वेजिटेबल्स। पहले मैं आपको मसाले और जो वेजिटेबल्स डलती हैं वो बता देती हूँ। ये हैं हमारे मसाले। ये साबित हैं ज़्यादातर। धनिया, ज़ीरा, ये दालचीनी है, सिनेमन, लौंग, काली मिर्च, बड़ी इलायची, एक ये बे लीफ है, और ये करी लीव्स हैं। ये सौंफ है, और ये इलायची के छिलके हैं जो हमारे डिज़र्ट्स में से बच जाते हैं, वो हम रीयूज़ करते हैं स्टॉक में। और एक इलायची है बीज के साथ। ये पुदीने की सुखाई हुई डंडियाँ हैं, और ये लीमू के सुखाए हुए छिलके हैं, सिर्फ 2, इससे ज़्यादा नहीं। और ये थोड़ी सी माल्टे की सुखाई हुई छिलके हैं। ये दोनों पील्स हैं, लेमन और ऑरेंज पील्स। और यहाँ पर इसके अलावा आपको चाहिए प्याज, अदरक और लहसुन, और थोड़ी सी सब्जियाँ वो मैं डालते हुए आपको दिखा देती हूँ। तो सबसे पहले आपने लेना है चिकन, और इसको डाल देना है आपने 2 लीटर पानी में। 2 लीटर पानी है, और ये गया चिकन अंदर। और अब इसमें हम पहले नमक डाल लेते हैं। सिर्फ आपने 1 टीस्पून इसमें नमक डालना है, ज़्यादा नमक नहीं डालना। और ये गया प्याज। प्याज को आपने काटना नहीं है, बस चाहे से भी प्याज के बहुत हैं। ये अदरक है, और मैंने इसका छिलका नहीं उतारा। स्टॉक्स में जो यखनी होती है उसमें आप छिलका विलका अगर इसका साथ ही रखें तो उसका अच्छा टेस्ट बनता है। उसके आप बड़े बड़े टुकड़े काट लें। और ये है लहसुन, ये आप साबित ही डाल देंगे। ये तकरीबन 6 से 7 इसके वो हैं पॉड्स। एक आपको चाहिए गाजर। अगेन गाजर कोई ज़्यादा काटने की ज़रूरत नहीं है, इसको मैंने सिर्फ आधा करना है, और इसमें मैंने ये डाल देनी है। हम इसमें डालेंगे 2 मशरूम्स, 2 हरी मिर्चें, थोड़ा सा पुदीना, काटने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही डाल दिया है, और धनिया, ये 10-15 इसकी डंडियाँ होंगी। और अब हम इसका मसाला इसमें डाल लेते हैं। 1 तेज़ पत्ता, 3-4 करी पत्ते, 1 बड़ी इलायची, 5 से 6 काली मिर्च, 5 से 6 लौंग, 1 दालचीनी का टुकड़ा, 2 इंच का होगा लेकिन बहुत पतला। और ये माल्टे की और लेमन की छिलके गए अंदर, थोड़ी सी सुखाई हुई डंडियाँ गई, पुदीने की ये इलायची गई, इलायची के छिलके हैं ज़्यादातर, 1 पूरी इलायची बीजों के साथ गई, और 1 चम्मच, 1 चाय का चम्मच सौंफ, और ज़ीरा और धनिया। ये साबित ही हैं सब चीज़ें, ये इसमें साबित डाल दें, बाद में हम इसे छान लेंगे। और ये है सब कुछ इसके अंदर। इसको मैं अब चूल्हे पे रख के आधा घंटा हम इसे पका लेंगे, और हमारी यखनी तैयार हो जाएगी। ये हम आपको दिखा देते हैं। ये अब पिछले 30 मिनट से ये पक रही है, और ये ऑलमोस्ट रेडी है। इसको आप देख लें, इसकी बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। और ये जो इसका गोश्त है ना, इसको आप थोड़ा सा टच करके देख लो कि ये आपका चम्मच इसके अंदर जा रहा है, क्योंकि हम इसके कबाब बनाएंगे तो 1 तीर से 2 शिकार हो जाएंगे। तो ये ऑलमोस्ट रेडी है। हम इसको बंद कर देंगे, और जब ये ठंडी हो जाएगी तो हम इसे फ्रीज़ कर लेंगे। अब ये जो हमारी यखनी बनी हुई थी, ये हमने इस तरह एक जार्स हैं उनमें डाल ली है और फ्रीज़ कर ली है। और ये जो यखनी है ये हम अगली अपनी रेसिपीज़ में यूज़ करेंगे। ये सूप्स में, पुलाव में, और बहुत सारी चीज़ों में यूज़ होती है। होप आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और हम आपको अगली रेसिपी में मिलेंगे। बाय।